العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الثالث. عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خير أعرابيا بعد البيع، رواه الترمذي. وقال: هذا حديث حسن صحيح غريب. تیسری فصل. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار دیا ایک اعرابی کو. اعرابی جو ہوگا اور حضور کے حکم کو مانے گا وہ کوئی صحابی ہی رہے ہوں گے، اور یہ جو صحابی ہیں یہ خیر اعرابیا، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہیں، جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اختیار دے رہے ہیں. بعد البیع، بعد البیع بیع کے بعد. بیع کا رکن ہے ایجاب اور قبول. رکن کہتے ہیں جو شے کسی کی ذات میں داخل ہو، رکن کہتے ہیں اس کو جو شے کسی کی ذات میں داخل ہو. تو بے اگر اس کو مجسم مانے، آدمی مانے، تو گویا کہ پیٹ سے لے کے اوپر تک کا حصہ ایجاب اور اس کے نیچے کا حصہ قبول، یعنی جز رکن شے، شے کی ذات کے اندر داخل ہے ایجاب و قبول. تو بے کے بعد یعنی ایجاب و قبول ہونے کے بعد، یعنی بعد تحقق البیع. یہاں پہ مضاف پوشیدہ ہے، تو جہاں مضاف پوشیدہ ہو اس کو بلاغت کی اصطلاح میں کہتے ہیں ایجاز بالحذف، یعنی اختصار ہے، اور کلام میں اختصار یہ خود بلاغت ہے. یہ بلاغت کا قاعدہ ہے کہ مختصر پیش کیا جائے بات کو اور بات اسی ہو. اسی لیے اللہ کے رسول کی حدیث کو کہتے ہیں جوامع الکلم، جامع کلمے، کہ مختصر بات ہوتی ہے لیکن اس کا مضمون، اس کا مفہوم و مدلول بہت ہوتا ہے. تو بعد البیع ای بعد تحقق البیع، بیع کے ہونے کے بعد اختیار دیا. تو یہ اختیار جو ہے یعنی اختیار دیا جا سکتا ہے کہ خیار شرط کے طور پہ، خیار عیب کے طور پہ، خیار رویت کے طور پہ. لیکن اگر وہی مجلس ہی میں یہ طے ہو جائے کہ یہیں جو کچھ دیکھنا ہے دیکھ لو، بعد میں کچھ نہیں، تو وہی اختیار کی نفی ہو گئی، تو اختیار نہیں ملا. اور ایسا ہوتا ہے، آج کل کہتے ہیں کہ یہیں پہ کاؤنٹر پہ جو کچھ دیکھنا ہو دیکھ لو، بعد میں واپس نہیں کریں گے. تو وہی خیار شرط انہوں نے ختم کر دیا، اور یہ حق حاصل ہے. ورنہ وہیں پر یہ بھی کہنا ہے، بہت سارے دکاندار کہتے ہیں کہ دیکھ لو، واپس بھی کر سکتے ہیں، چھوٹا بڑا دیکھ لیں گے سامان، یا چپل وغیرہ لینا ہے، جوتا وغیرہ، تو کریں گی ٹھیک ہے ناپ کے دیکھ لو، چھوٹا بڑا بدل دیں گی. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ وہی خیار، خیار شرط حاصل ہے. رواہ الترمذی، امام ترمذی نے نقل کیا ہے اور کہا ہے، یعنی اس حدیث پر حکم لگایا ہے، هذا حدیث حسن صحیح غریب. غریب کہتے ہیں ایسے حدیث کو جس کی ایک سند ہو، اور صحیح کہتے ہیں ایسے حدیث کو جس کے ہر راوی میں پانچ باتیں پائی جائیں. ایک تو یہ ہے کہ سند کا اتصال ہو، سند موجود ہو. دوسرے اتصال ہو، اور تیسرے جتنے راوی ہیں سب راوی میں دو بات پائی جائے، کہ ان کا حافظہ قوی ہو اور وہ فاسق و فاجر نہ ہو، یعنی عادل ہو، ثابت. اور چوتھی بات یہ ہے کہ حدیث میں کوئی عیب نہ ہو، حدیث کے جو اصول ہے اس کی روح سے، غیر معلل، غیر معیوب، علت کے معنی عیب،
तो यहाँ ऐब जो बोलते हैं वो इल्लत के साथ बोलते हैं। यह हदीस मालूल है, मालूल का मतलब है उसमें ऐब है। तो गैर मुअल्लल हो, गैर शाज हो, शुजूज ना, एक रावी अकेले हदीस नकल करता है और दूसरे सिका रावियों के खिलाफ नकल करता है, तो ये हदीस शाज कहलाती है। तो वो सब आप उसूल हदीस में पढ़ेंगे, और अगर चीज़ इस साल नहीं पढ़ेंगे क्योंकि अभी तो बुलाने वाली बात है, बुला लिया गया है आप लोगों को, तो अभी पहले आए बच्चे कुछ पढ़ें, फिर उसूल हदीस पढ़ाएंगे पंजुम में जा करके। बाबुर रिबा, सूद का बयान, बाबुर रिबा सूद का बयान, इंटरेस्ट का बयान। वो ज्यादती, वो माल की ज्यादती जिसके एवज में कुछ ना हो, जिसके एवज में कुछ ना हो, तो वो क्या कहलाती है? अर्रेबा, सूद कहलाती है। लेकिन आजकल जो सूद बोला जाता है ये खास है, और अर्रेबा क्या है? ये आम है। तो आजकल इंटरेस्ट जो बैंक में मिलता है उसी को सूद बोलते हैं, और उसकी शक्ल ये होती है कि हम शरीक हो गए उनके साथ। बहुत सारे लोग अपना पैसा जमा कर देते हैं उनके साथ, और वो पैसा लेकर के तिजारत करते हैं, और हमको क्या कहते हैं? हमको ये कहते हैं कि 1 लाख रुपए में साल भर में हम आपको 500-600 रुपये, 1,000 रुपये, जितना भी उनका कायदा कानून है वो देंगे, तो ये नफ़ा देंगे। नुकसान के और बकिया सारे नफ़े के वो मालिक हो जाते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग पैसा दे देते हैं, तो पैसा दे देते हैं तो शेयर किया, शिरकत किया उन्होंने, और वो पैसे जो जमा हुए उस पर तिजारत करते हैं। तिजारत करने के बाद ये शक्ल बनाते हैं कि जो भी आपने पैसा दिया है 1 लाख रुपये में हम आपको 500 रुपये साल भर में देंगे, ये नफ़ा जो हम तिजारत में नफ़ा कमाएंगे तो उसमें से आपको ये देंगे। नुकसान, नुकसान नुकसान से आपको मतलब नहीं है, कितना नफ़ा हमको आती है इससे मतलब। ये जो दे रहे हैं इसका नाम है रेबा, रेबाए शिरकत। हम माल में शरीक हो गए माल दे करके, और उसके बाद नफ़ा वो हमको देंगे, नुकसान में हमारा कुछ हिस्सा नहीं है। तो इस तरह जो करती है इसका नाम है रेबाए शिरकत, सूद, शिरकत वाला सूद है। तो ये हराम है, और हुजूर के ज़माने में जो चलता था रिबा वो इस तरह चलता था कि पैसा दे दिया कर्ज, और उसके बाद कर्ज वापस करेंगे पूरा, 1 लाख रुपये दे दिया 1 लाख रुपये वापस करेंगे, लेकिन हर हर महीने 1 लाख रुपये के ऊपर हर हर महीने क्या है 100-100 रुपये बढ़ता जाएगा। तो जब एक साल के बाद वापस करेंगे 1 लाख रुपया, तो हर महीने का जो 100-100 है 1200 रुपया और। तो हमने कर्ज लिया है 1 लाख रुपया, तो 1 लाख रुपया पूरा वापस करेंगे और उसके साथ 1200 रुपया और वापस करेंगे। ये जो 1200 रुपया है ये क्या है? कर्ज। इसका नाम है रिबाए कर्ज, रिबाए कर्ज। यही आजकल भी चलता है, ये आजकल चलता है। कर्ज मांगने जाइए कोई नहीं देगा, लेकिन अगर आप ये कह दें कि मैं जो है हर महीने के हिसाब से जो है 200-200 रुपया बढ़ा के दूंगा 1,000 की, तो कहेगा ठीक है, घर पूछ के आता हूँ अंदर इसकी अम्मी से, पैसा रखा हुआ है लेकिन अब जो है, तब तो पूछ के आ रहा, पहले कह रहा नहीं पैसे वैसे नहीं, उसके बाद ये जब पैसे मिले तो कह रहा पूछ के आता हूँ, अब हाँ ठीक है ले जाओ। तो यही कर्ज चलता है, यही सूद चलता है जो कर्ज पर मिले, रेबा भाई कर्ज, कर्ज का। तो इस तरह की शक्लें हैं, 4-5 शक्लें हैं, जिसमें से ये सब सादा शक्लें हैं, इसको जहन में रखना चाहिए, और इसको रखने के बाद फिर आगे फसल पढ़ते हैं, और इसकी कबाहत बहुत ज़्यादा है शरीयत की नज़र में, यहाँ तक कि इसको कहा है कि रेबा के 72 दर्जे, 72 दर्जों में से सबसे पहला दर्जा ये है कि उसका गुनाह अपनी माँ से जिना करने के बराबर है। तो इस तरह बहुत ही बदबूदार, बहुत ही संगीन, बहुत ही ख़तरनाक किस्म का गुनाह है जो मुआशरे को घुन की तरह खा जाता है। अल-फ़स्लुल अव्वल, पहली फसल। अन जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल, हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु से मनक़ूल है, कहते हैं لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत भेजी है
सूद खाने वाले पर, आकिल खाने वाला, खाना सूद का पैसा जो लेगा तो उसको कहीं भी इस्तेमाल करें, लेकिन खाना ये क्या है उसमें, उसकी सबसे बड़ी फर्द है, सबसे बड़ा जो है उसका वो है जुज है, हिस्सा है कि खाने ही में आदमी इस्तेमाल करता है, इसलिए आकिल अक्ल को जो है तगलीबन बोला जाता है। अरे वो सूद लेता है, सूद खाता है, हालांकि सिर्फ खाता नहीं है, बहुत सारी जरूरियात में इस्तेमाल करता है, लेकिन अक्ल जो है इस्तेमाल की फर्द आजम है, इसीलिए अक्ल बोला जाता है और आकिल इसीलिए यहाँ पे बोला है। अल्लाह ताला ने, अल्लाह के रसूल ने लानत फरमाई है सूद खाने वाले पर, यानी सूद लेने वाले पर, जो सूद लेकर के तमाम जरूरियात में इस्तेमाल करे, बिलखसूस खाने में इस्तेमाल करे, उस पर अल्लाह के रसूल ने लानत भेजी है। वो मुंह की लहू, और सूद खिलाने वाले पर, सूद खिलाने वाला जो सूद दे रहा है, ये मतलब नहीं है कि वो पैसा दे करके मुंह खोलो, जरा खोल करके उसके मुंह में डाल दिया, तो मुकिल, तो ये मुकिल नहीं है, बल्कि ये है कि वो पैसा दिया तो अब उसके बाद फर्द आजम उसकी क्या है, वो खाए और ये खिलाए, तो इसीलिए मुकिल लफ्ज इस्तेमाल किया। असल क्या है, देने वाला, लेने वाला, लेकर के अपने कब्जे में कर लिया और ये दे करके अपने कब्जे से निकाल के उसके कब्जे में दे दिया, मुकिल। वकाति बहु, और सूद को लिखने वाले पर लानत फरमाइए, यानी जो ये पैसा उधर टर्नओवर हो रहा है, दूसरे को दिया जा रहा है, तो कॉपी में लिख लिया, उसका जो है हिसाब किताब जोड़ने वाला है, तो ये लिखने वाला जो वहां से किसी तरह भी सूद को दूसरी जगह तक मुंतकिल करने के लिए मददगार बन रहा है, तो कातिब, उस पर भी लानत की है। वो शाहिदई ही, और सूद के गवाह, दो गवाहों पर, शाहिदैनी, नून गिर गया है यहाँ से, शाहिदैनी ही, नून गिर गया इजाफत की वजह से, और उसके गवाहों पर, यानी माल दिया जा रहा है तो माल एक मामला है, देने लेने का, लेन देन का, तो इसमें दो गवाह है कि हाँ माल दिया था ये, तो वो माल जो दिया है, जो सूद था, ये जो दो गवाह है मौजूद है, इनको देखना चाहिए कि मैं किस चीज की गवाही दे रहा हूँ, उस की सूद की गवाही देने के वक्त मौजूद है, शाहिद हाजिर है, तो इन पर भी अल्लाह के रसूल की लानत है, क्योंकि एक गुनाह के होने में और गुनाह के आम होने में ये क्या है, गवाही दे करके मौजूद रह करके ये मदद कर रहे हैं, मददगारी नुसरत इनकी तरफ से है। वकालहुम सवाउन, और हुजूर ने फरमाया कि ये सब के सब बराबर हैं। बराबर कैसे हो सकते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया तो हम मानते हैं बराबर हैं, यानी गुनाह में बराबर है, गुनाह होने में सबको गुनाह है, लेकिन किसी को थोड़ा किसी को ज्यादा, इसमें बराबर नहीं है, जिसका ज्यादा उसमें हिस्सा होगा उसको ज्यादा गुनाह होगा, लेकिन फेले गुनाह में क्या है, बराबर है। हम सवा उन फिल इस्म, गुनाह सबको होगा, गुनाह के होने में कहना चाहिए, इर्तिकाबे गुनाह में क्या है, हम सवा उन फिर इर्तिकाबिल इस्म, गुनाह के इर्तिकाब में सब बराबर है, सबने गुनाह किया है, लेकिन किसी ने कम किया किसी ने ज्यादा किया, तो जो ज्यादा करेगा गुनाह उसको ज्यादा जो है अल्लाह ताला के यहाँ इकाब होगा, और जिसका कम है उसको कम होगा, लेकिन हम सवा उन फिर इस्म फिर इर्तिकाबिल इस्म, गुनाह के करने में सबके सब बराबर है। रवा मुस्लिम, इमाम मुस्लिम ने नकल किया है। यहाँ पे अन नहीं आया था, हमने पहले भी अर्ज किया था कि अल फसल अव्वल, फसल के माने जुदा करना, पहले वाले हदीस से इसको जुदा कर दिया गया, क्योंकि वो बयान दूसरा था, ये बयान दूसरा है, लिहाजा जब उधर से जोड़ना नहीं है तो वाव लाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वाव जोड़ने के लिए आता है, माकबल से इसको जोड़ा जाए तब लाते हैं, तो यहाँ जोड़ना मकसूद नहीं है, क्योंकि अल फसल कह दिया जुदा करना, पहली मरतबा जुदा करना, तो ये जुदा कर दिया तो फिर इसको क्यों उस हदीस से जोड़ेंगे, इसलिए वाव नहीं लाते। वअन उबैदत इब्न सामित रज़ियल्लाहु अन्हु قال, और हजरत उबैदा बिन सामित रज़ियल्लाहु अन्हु से मनकूल है, कहते हैं قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, हुजूर صلى الله عليه وسلم ने इरशाद फरमाया, अज़्ज़हबु बिज़्ज़हबी,
अगर इसको पढ़ते हैं मरफू, तो यहाँ पे पोशीदा होगा युबाउ, सोना बेचा जाता है, बेचा जाएगा सोने के बदले में, तो युबाउ फेल मुजारे मजहूर यहाँ पे पोशीदा मानेंगे। युबाउ ज़हब बिज़हबी, सोना बेचा जाएगा सोने के बदले में, बेच सकते हैं, बेचिए, हार है और उसको बेच दिया, और हाथ का कंगन बनाना है तो ले जाके दे दिया उसको, तो ये भी सोना, ये भी सोना, तो सोने को सोने के बदले में बेचा जाएगा युबाउ। और अगर अज़हबा पढ़ते हैं तो ये होगा बीऊ अज़हबा बिज़हबी, बीऊ बेचो सोने को सोने के बदले में, बेचो इजाजत है, बीऊ। लेकिन आगे कंडीशन है कैसे बेचो, अभी तो बताया कि सोने को सोने के बदले में बेच सकते हो, इजाजत है, जो है अम्र जो है, ये नहीं कि बेच ही डालो सब अपने घर में जितना है, बीऊ अम्र उजूर के लिए, ऐसा नहीं, बीऊ अम्र इजाजत के लिए है। वल्फिज़्ज़ता बिल्फिज़्ज़ति, और चांदी को बेचो चांदी के बदले फिज़्ज़ता अगर पढ़ेंगे तो, और फिद्दतु बिल्फिद्दति ऐ तुबाउल फिद्दतु बिल्फिद्दति, और चांदी बेची जाएगी चांदी के बदले, चांदी का हार है उसको चांदी का कंगन बनाना है तो चांदी का हार बेच दो सुनार के यहाँ जा करके और कंगन ले लो, बेच सकते हैं। लेकिन कैसे बेचेंगे आगे अभी बता रहे हैं। वल बुर्रु बिल बुर्रि, और बेचा जाएगा गेहूं को गेहूं के बदले, गेहूं दे दो और गेहूं ले लो, खराब हो जाए गेहूं मार्केट में जाओ दे आओ और दूसरा गेहूं ले लो, तो कम लेना पड़ेगा, तो अभी तो वही बताएंगे आगे कि गेहूं को गेहूं के बदले बेचा जाता है लेकिन कुछ कंडीशंस है शरीयत की। वह शईर बिशईरी, और बेचा जाएगा जौ को जौ के बदले में, या बी आ बी ओ अशईर बिशईरी, और बेचो जौ को जौ के बदले। वह तमरा बितमरी, और खजूर को बेचो खजूर के बदले, या खजूर को बेचा जाएगा खजूर के बदले। वल्मिल्ह बिल्मिल्ही, वल्मिल्ह बिल्मिल्ही, और बेचा जाएगा नमक को नमक के बदले, या बेचो नमक को नमक के बदले, अब इजाजत है बेचने की। लेकिन कैसे, मसलम बि मसलिन, मिसलम बि मिसलिन, बराबर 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 बेचा जाएगा। अगर सोने का कंगन दिया है और उसका हार बनवाना है तो एक तोला इसमें दो तोला इसमें है तो दो तोला ही वो रहना चाहिए, बराबर बराबर, एक बात हो गई, मिसलम बि मिसलिन बराबर बराबर। यदम बि यदिन, हाथ दर हाथ, हाथ दर हाथ फौरी तौर पर, ये दो कंडीशन है। अगर सोने को सोनार के यहाँ देने जा रहे हैं, कंगन दे दिया हार बनवाना है तो ठीक है, इसमें दो तोला है तो दो तोले का ही हार होगा और बराबर हो गया। और यदम बेदिन, फौरन यहीं पे कर लो जो कुछ करना है, अगर सोने को सोने की एवज में आपको बेचना है तो। गेहूं है, गेहूं को गेहूं की एवज में बेचना है तो ये दो चीजें रहेंगी तो बेच सकते हैं, इजाजत है, क्या दोनों बराबर, एक किलो ये तो एक किलो ये, या माना और सही से नापते हैं या साहा से नापते हैं, इसको देहात में सही कहते हैं, इतना बड़ा रहता है बना हुआ, साहा को सही कहते हैं, हमारे कहते हैं इसको कहते हैं जो बना हुआ रहता है ऐसे बर्तन गोल सा, तो एक किलो का दो किलो का ऐसे रहता है बर्तन, तो उसके बदले में बेचो गेहूं को, लेकिन वो क्या होना चाहिए, बराबर बराबर होना चाहिए और फौरी होना चाहिए, उधार नहीं होना चाहिए। فَإِذَا اخْتَلَفَتْ هَذِهِ الْأَصْنَافُ, तो जब ये सिनफें ये किस्में मुख्तलिफ हो जाएं किस्में, यानी मुख्तलिफ कैसे हो गई, जिन्स बदल गई, मसलन सोना है उसको लोहे के बदले में बेच रहे हैं, तब क्या हो गया, اختلفت هذه الأصناف, बदल गई, तो जब ये बदल जाए, अब बदलने को जैसे गेहूं है, गेहूं को बेचा पैसे के बदले में, اختلفت الأصناف, ये सिनफे बदल गई, فبيعوا كيف شئتم, तो बेचो जैसे चाहो वैसे,
सौ रुपए में एक किलो बेचो, सौ रुपए में दो किलो बेचो, सौ रुपए में तीन किलो बेचो, कैसे एक कुंटल जो है लोहा एक तोला सोने के बदले में बेचो, अभी और कई फर्शी तो बेचो जैसा चाहो। इधर कहना यदम बे दिन, जबकि वो हो हाथ दर हाथ, हाथ दर हाथ। अब इसमें ये बात लगा रहे हैं, शर्त लगा रहे हैं कि यही सिंफ मुख्तलिफ, यानी सोना चांदी के बदले में ये जिन्स बदल गई, सोना चांदी के बदले में बेच रहे हैं, या गेहूं जौ के बदले में बेच रहे हैं, या गेहूं चने के बदले में बेच रहे हैं, तो फिर अब क्या होगा, कई फसे तुम जैसे चाहे जैसे बेचो, एक किलो गेहूं दो किलो चना बेच सकते हैं, लेकिन उधार नहीं होना चाहिए, उधार नहीं होना चाहिए। इधर कहना यदम भी अदिन, जबकि वो हाथ दर हाथ हो, कैसे हो, बराबर सराबर। अब जैसे घर में ले लिया आटा मांग के लेके चले गए, तो उसके बाद फिर जो है एक किलो आटा मांग के लेके चले गए, एक बर्तन में नाप के लेके चले गए, और एक दिन के बाद वापस करेंगे, तो फिर ये क्या हो गया, आटा ही देंगे उसके बदले में, तो वही आटा आटे के बदले में है, जैसा कि आमतौर पे चलता है, तो आटा आटे के बदले में ले रहे हैं, तो ये इख्तलाफतिल असनाफ नहीं हुआ, वही शय है, गेहूं से निकली हुई आटा ये भी क्या है, उसी में आएगा, क्योंकि ये भी जो है वजन करके बेचने वाली चीज है, नाप करके बेची जाने वाली चीज है, तो फिर ये सिर्फ बदली नहीं, लिहाजा अब हम अगर उसको बेच सकते हैं तो इस तरह कि एक किलो आटा एक किलो आटे के बदले में बराबर सराबर एक किलो होना चाहिए, और यदम भी यदिन होना चाहिए, यहां तो यदम भी यदिन होगा तो कोई फायदा ही नहीं होगा, तो उसके घर मेहमान आया तो इसीलिए जल्दी से लेके जा रहा है, इसीलिए इस शक्ल को खत्म करने के लिए तरीका यह है कि हम उसकी जगह पे पैसा ले लें, अगर कोई मांगने आए तो दे दिया एक किलो आटा, जो वापस करने आए तो आटा वापस न करें, बल्कि क्या वापस करें, दे दे 20 रुपया दे दिया, तो क्या हो जाएगा, इख्तलाफतिल असनाफ वो बदल जाएगी, लेकिन यहां बदलने में ये बता रहे हदीस शरीफ में कि वो बदल करके क्या हो रही है, आटा और चना, आटा दिया और चना ले रहे हैं, तो चना भी अगर लेते हैं तो कई फसी तुम, एक किलो आटा दिया है तो आधा किलो चना ले सकते हैं, लेकिन इधर कहना है दम दिया दिन, लेकिन जबकि वो क्या हो, हाथ दर हाथ, उधार ये भी जायज नहीं है, लिहाजा वो पैसे की ही शक्ल होनी चाहिए, पैसे की शक्ल होगी, नहीं तो दूसरी शक्ल जो है बयान की है वो ये है कि उसको कर्ज दिया जाए, हम कर्ज दे रहे हैं, तो कर्ज दे रहे हैं तो कर्ज में जो है वो अदायगी हो सकती है, चाहे वही अदा करे चाहे कोई पैसा अदा करे, ये तबादला ना हो, तो ये नियत करनी पड़ेगी कर्ज की, अगरचे कोई कर्ज की नियत करता नहीं, बल्कि नियत क्या करते हैं, उसके बदले में दे देंगे, लिहाजा दारुलूम देवबंद के फतावा में लिखा हुआ है और फतावा बिन नौरिया में भी लिखा हुआ है कि कर्ज की नियत कर लेना चाहिए ताकि सूद से हिफाजत हो सके, बहश्ती जेवर में तो साफ साफ मसला लिखा हुआ है कि ये नाजायज है, क्यों, इसलिए कि कोई नियत वो तो कर्ज की करता नहीं, लिहाजा ज्यादा सही बात यह है कि उसके जगह पे पैसा ले लिया जाए, तो वो इख्तलाफत वो बदल गई शय, वो वही शय नहीं है, जिन्स भी अलग है, और जिन्स के साथ साथ क्या है, वजन भी अब नहीं रहेगा, वो मौजूद चीज है, न वजनी कैली है और न वो जिन्स है, और इसमें तफसील है लेकिन आगे भी हदीस आ रही है, लिहाजा बाद में उसको बयान करेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम। لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.